Okay, students, now let's practice some more exercises from the lesson Sallumarda Thimakka. So here is on your screen. First question is given from the Sallumarda Thimakka is that what details about the following do you get in the passage? The question is saying that, or the meaning of the question we can say, meaning of the question is that ki जो आपने लेसन पढ़ा है, पैसेज पढ़ा है सल्लुमारदा थिमक्का, वहाँ से आपको नीचे दिए गए बिंदुओं पर क्या मैसेज मिलता है या क्या जानकारी मिलती है, क्या डिटेल्स मिलते हैं. सो द क्वेश्चन इज सेइंग व्हाट आर द डिटेल्स यू आर गेटिंग फ्रॉम द पैसेज और द लेसन. नाउ दिस क्वेश्चन हैज़ डिवाइडेड इंटू थ्री सेक्शंस. फर्स्ट वन इज चाइल्डहुड, second one is marriage and family life, and third one is occupation. So here first one is childhood. When we talk about Sallumarda Thimakka, as you all know that she was born in Hulikkal, and when we talk about her childhood, she worked as a laborer, ठीक है, इन द क्वेरी नियर हर होम, राइट. सो आपने जब उनके चाइल्डहुड के बारे में जाना है तो आपने ये जाना है कि उनका जो बचपन है या उनका जन्म हुआ था, हम बचपन में ये जानते हैं, उनके बचपन की जब चर्चा करते हैं तो बचपन के बारे में हमें डिटेल्स जो मिली हैं वो ये मिली हैं कि जो सल्लुमारदा हैं, शी वॉज बॉर्न इन होलिकल, राइट. वो कहाँ पर जन्म लिया था उन्होंने, होलिकल में जन्म लिया था. एंड द सेकेंड थिंग दैट शी वर्कड एज अ लेबरर इन क्वेरीज नियर हर होम, वो अपने घर के पास क्वेरीज में एज अ लेबरर काम करती थी. सो दिस इज द डिटेल और दीज आर द डिटेल्स अबाउट हर चाइल्डहुड. Now coming to the second section, which is marriage and family life. As I have already explained in this chapter that Sallumarda Thimakka is married to a person named Chikai and he was a cattle herder, right? तो क्या बताया था मैंने कि सल्लुमारदा जो थिमक्का थी, उनकी जो शादी हुई थी, शी वॉज मैरिड टू द पर्सन नेम चिके. उनका नाम क्या था, जिस पर्सन से उनकी शादी हुई थी उनका नाम चिकई था, और वो एक कैटल हर्डर थे, मतलब वो चरवाहा थे, राइट. नेक्स्ट दूसरी चीज़ इसमें उन्होंने एक और चीज़ ऐड की है कि उन दोनों को कोई चाइल्ड नहीं था, दैट दे डिड नॉट हैव एनी चाइल्ड. This is about their marriage and family life. Okay, now coming to the third section of this question, that occupation. What are the occupation they were doing? So earlier they were working in the quarries, right, near their home, and as well the person, her husband, was a cattle herder. But later on they meant as a active crusader for spreading the message of afforestation. It means कि पहले वो जो थे, पहले जो उनके husband थे वो cattle herder थे, and वो जो थी जो Sallumarda Thimakka थी वो क्या थी, वो quarries में काम करती थी घर के पास में. Later on क्या हुआ कि वो दोनों ने जब उन्होंने पाया कि after 25 years of marriage they are not able to have any child, so they decided कि वो क्या करेंगे, plantation करेंगे. फ्रॉम दे बिकम द एक्टिव क्रूसेडर फॉर द स्प्रेडिंग द मैसेज ऑफ अफॉरेस्टेशन. वहां से वो उन्होंने जो प्लांटेशन का काम किया, उसके बाद उन्होंने एक मैसेज दिया सभी लोगों को, वो एक्टिव क्रूसेडर बन गए, एक्टिव मेंबर बन गए, किस चीज के लिए, एक्टिव मैसेंजर बन गए हम कह सकते हैं, ताकि लोगों को जागरूक कर सके, अवेयर कर सके प्लांटेशन करने के लिए, है ना, और इसके जो फायदे हैं, एडवांटेजेस भी बता सके, राइट. सो दिस इज द ऑक्यूपेशन पार्ट ऑफ द डिटेल्स ऑफ द फॉलोइंग पैसेज वी गेट इन द पैराग्राफ और द लेसन. सो दिस इज द फर्स्ट क्वेश्चन फ्रॉम द एक्सरसाइज और कॉम्प्रिहेंशन पार्ट. नाउ कमिंग टू द सेकेंड पार्ट और सेकेंड क्वेश्चन ऑफ द कॉम्प्रिहेंशन, दैट इज फ्रॉम देयर स्टार्टेड अ जर्नी ऑफ untiring love and selfless service of an ordinary couple towards an extraordinary mission, a mission to raise as many trees as possible with love and care and as their own children. So this is the
statement given here. Okay, now this is a passage, you can say this is a paragraph or this is a statement. Now the question is here, identify this description in the lesson that talk about Thimakkas. Matlab jo descriptions diye hue hain is passage mein, theek hai, usko kya karna hai, samajhna hai, aur aapko kya karna hai, explain karna hai. You have to write in your own words, right? Theek hai, ab inhone kya kiya hai, jo description hai, jo focus kiye gaye hain words ko, unko aapko find out karke de diya. Matlab in words पे ही आपको एक ब्रीफ करना है, आपको एक शॉर्ट नोट जैसा लिखना है या छोटा पॉइंट देना है, कुछ लाइंस लिखने हैं. सो जैसे कुछ वर्ड्स ये हैं, अनटायरिंग लव, एम्बिशियस एंड अनकॉमन मिशन, सेल्फलेस एंड हर हस्बैंड एज ऑर्डिनरी कपल, ओके, एंड सेल्फलेस सर्विस. सो दीज आर द फोर पार्ट ऑफ दिस क्वेश्चन. विल गो वन बाय वन थ्रू इट. फर्स्ट वन इज अनटायरिंग लव. Here you all know that after a long period of 25 years of their marriage, when they came to know that they are not going to have kids, then they decided that they will raise, or first they decided that they will plant the trees, and then they will raise those plants like their own children. ठीक है, जैसे कि आप सब जानते हैं कि उनके जो विवाह हुआ था, उनकी जो शादी हुई थी, उनकी जो मैरिज हुई थी, उनके 25 साल गुजरने के बाद व्हेन दे केम टू नो दैट दे आर नॉट हैविंग एनी चाइल्ड, दे आर नॉट गोइंग टू हैव एनी चाइल्ड, उनको कोई अभी तक जो है बच्चे नहीं हो पाए हैं, उस टाइम उन्होंने डिसाइड किया दैट दे विल प्लांट more and more trees, right? And they will take care of them, right? So उन्होंने decide किया कि वो बहुत सारे पौधों को लगाएंगे और साथ ही साथ वो उनकी बहुत अच्छी तरीके से care करेंगे. और इस काम को करने के लिए वो क्या करते थे पहले फर्स्ट ईयर में, ठीक है, उन्होंने या फर्स्ट ईयर में उन्होंने 10 सैपलिंग्स लगाए और उनकी सेवा करी. उसके लिए उन्होंने क्या किया, दे टुक केयर ऑफ देम. हाउ दे टुक केयर ऑफ देम, दे व्हाट दे डिड कि उन्होंने सबसे पहले क्या किया, उन्होंने फर्स्ट ईयर में 10 सैपलिंग्स लगाई, इसके बाद नेक्स्ट ईयर में उन्होंने 15 सैपलिंग्स लगाए. इस तरीके से उन्होंने अराउंड 300 से भी ज़्यादा ट्रीज़ को प्लांट किया था. और उसकी केयर कैसे करी, अनटायरिंग लव में उन्होंने ये किया कि वो दे पोर द वाटर फ्रॉम द वेल एंड द रिवर नियर द ट्री वेयर प्लांटेड. वहाँ से वो पानी लेके आते थे और उनको पोर करते थे प्लांट्स में. एंड दे क्या करते थे, दे फेंस द प्लांट्स फ्रॉम द एनिमल गेजिंग हियर एंड देयर. और उन्होंने क्या कर दिया था, थॉर्नी श्रब से दे फेंस द प्लांट्स विद द हेल्प ऑफ थॉर्नी श्रब सो दैट दे कैन बी सेव्ड फ्रॉम द ग्रेजिंग एनिमल्स. ठीक है, उन्होंने थोनी शब्द से उसको क्या कर दिया था, सेफ कर दिया था, फेंसिंग करके रखी थी ताकि जो ग्रेजिंग एनिमल्स हैं, मतलब जो चरने वाले कैटल्स हैं या जो आने जाने वाले जानवर हैं, उनके पैरों से या किसी भी तरीके से उन सैपलिंग्स को किसी भी तरीके का नुकसान ना हो. सो दिस काइंड ऑफ केयर दे टुक of these plants, or we can say of these saplings, right? So this is the untiring love. Now coming to the second point, that is ambitious and uncommon mission. So this is all we know, that is an ambitious and uncommon mission, because as you all know that they planted more than 300 trees, right? And the worth of that, we can say wealth, is around more than 1.5 million rupees. Theek hai, now the government of Karnataka has taken over the responsibility so that they can take care of those plants, hai na. Jaise ki isme bataya hai ki ek uncommon mission tha, kyunki both the couples, means the couples have both the people or the couples have
ट्राइड अलॉट, दे डिड अलॉट टू टेक केयर ऑफ दोज प्लान्स, है ना, उन्होंने बहुत मेहनत की थी उन प्लान्स को बड़ा करने के लिए. एंड इट वॉज मोर देन 300 प्लान्स, वो 300 से भी ज़्यादा प्लान्स थे, राइट. और अगर उनका आज का हम वर्थ देखें, वर्थ मतलब उनकी वैल्यू देखें, तो इट इज़ मोर देन 1.5 मिलियन, राइट. और कर्नाटका की गवर्नमेंट ने अब उनकी टेक केयर करने के लिए जो रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं उसको टेक ओवर कर लिया है. अब कर्नाटका की गवर्नमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ है सिलुमारदा थिम्मक्का अब और कुछ कामों में व्यस्त है. बट टिल द गवर्नमेंट हैज़ टेकन द रिस्पॉन्सिबिलिटीज, इट वॉज द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द सेम लेडी एंड हिज हस्बैंड, राइट. नाउ कमिंग टू द थर्ड वन इज सेल्फ एंड हर हस्बैंड एज ऑर्डिनरी कपल. ओके, सो दे बोथ वेर द ऑर्डिनरी कपल. एज वी ऑल नो दैट आफ्टर द मैरिज अप टू 25 ईयर्स दे हैव ट्राइड फॉर देयर चिल्ड्रन, राइट. वेन दे केम टू नो दैट दे आर नॉट एबल टू हैव एनी चाइल्ड, देन दे डिसाइडेड टू प्लांट मोर एंड मोर ट्रीज, राइट, एंड टेक केयर ऑफ देम लाइक देयर ओन चिल्ड्रेन, है ना. तो यहाँ पे आप कैसे समझेंगे कि शादी के या विवाह के 25 साल बाद तक जब उन्होंने पाया कि उन्हें अभी तक कोई भी बच्चे नहीं हुए हैं, तब उन्होंने ये निर्णय लिया कि अब हम क्या करेंगे, अब हम क्या करेंगे, पौधों को लगाएंगे और अपने बच्चों की तरह उन्हें बड़ा करेंगे, हम उतना ही प्यार देंगे उन्हें, हम उतनी ही केयर करेंगे जिस तरीके से हम अपने बच्चों की करते. सो दिस इज सेल्फ एंड हर हस्बैंड आर ऑर्डिनरी कपल, क्योंकि वो भी एक ऑर्डिनरी कपल की तरह उन्होंने 25 साल तक इंतज़ार किया था अपने बच्चों के होने का, राइट, आफ्टर देयर मैरिज. नाउ सेल्फलेस सर्विस, सो एज वी ऑल नो दैट द सर्विस शी हैज़ गिवन फॉर द अर्थ इज़ अनबिलीवेबल, बिकॉज शी वॉज द बिकॉज शी इज़ द एक्टिव क्रूसेडर फॉर स्प्रेडिंग द मैसेज ऑफ अफॉरेस्ट्रेशन. एंड वन मोर थिंग दैट आफ्टर द डेथ ऑफ हर हस्बैंड शी डिडंट लॉस्ट हर होप बट शी कंटिन्यूड विद हिज द अनटायरिंग जॉब बिकॉज शी हैज़ अ सेल्फलेस लव from these little ones, the plants, the saplings and the trees. तो कहने का मतलब ये है कि जो उनकी सेल्फलेस सर्विस थी, क्योंकि जैसे कि हम जानते हैं कि वो एक एक्टिव क्रूसेडर थी, एक्टिव मैसेंजर थी, जिन्होंने अफॉरेस्ट्रेशन का मैसेज दूर दूर तक लोगों तक फैलाया था, और एक वो एक्टिव एनवायरमेंटलिस्ट के रूप में जानी जाती हैं. सेकेंडली उनके हस्बैंड की मृत्यु के बाद भी उन्होंने कोई अपनी होप नहीं खोई थी, शी डिडंट लॉस्ट एनी होप, एंड शी कंटिन्यूड विथ हर पैशन, वो अपने पैशन के साथ कंटिन्यू करती है बिकॉज शी इज़ हैविंग द सेल्फलेस लव विथ दोज लिटिल वंस. उनकी जो सेल्फलेस लव थी उन छोटे प्लांट्स के साथ, उन छोटे सैपलिंग्स के साथ, उन ट्रीज के साथ, वो ख़त्म नहीं हुई थी. तो उनके हस्बैंड के जाने के बाद, जब उनके हस्बैंड उनको छोड़ के चले गए थे, उसके बाद भी उन्होंने अपनी सर्विस को कंटिन्यू रखा. शी डिडेंट ब्रेक हर सर्विस टूवर्ड्स द प्लांट्स, उन्होंने अपने प्लांट्स के लिए जो सर्विस थी उसको कभी भी ख़त्म नहीं किया. सो दिस इज द सेकेंड क्वेश्चन फ्रॉम योर कॉम्प्रिहेंशन पार्ट. नाउ कमिंग टू द थर्ड क्वेश्चन, दैट इज चूज द करेक्ट ऑप्शन एंड विल ट्राई टू अंडरस्टैंड एंड आंसर इट इन अ गुड मैनर. लेट्स चेक इट आउट. ओके, नाउ द फर्स्ट क्वेश्चन इज ऑन योर स्क्रीन. The village Kudur was selected by Thimakka to plant trees along the roadside because it was near their homes, it had a broad road, there were no trees on the road. Okay, the weather in Kudur is hot. So here is the first question on your screen. The question says the village Kudur was selected by Thimakka to plant trees along the roadside because. Question कहना चाहता है कि जो village Kudur था उसको select किया Thimakka ने, क्यों क्यों select किया कि वहाँ के roadside पे trees को plant किया जा सके. पहला option दिया गया है it was near their home, क्योंकि वो उनके घर के पास था,
या फिर दूसरा ऑप्शन आपको दिया गया है कि इट हैड अ ब्रॉड रोड, क्योंकि वहाँ पे बहुत चौड़ी रोड थी, इसलिए थिमक्का जी ने ये डिसाइड किया कि नहीं हम यहाँ पे क्या करेंगे, सैपलिंग्स लगाएंगे या प्लांटेशन का काम करेंगे। या थर्ड रीज़न था कि देयर वेर नो ट्रीज ऑन द रोड, कि ये तीसरा रीज़न था कि उस रोड पर कोई भी ट्री नहीं था, नॉट अ सिंगल ट्री वॉज देयर। या फिर फोर्थ ऑप्शन जो आपकी स्क्रीन पर आपको दिख रहा है, दैट इज़ द वेदर इन कुदूर इज़ हॉट, कि कुदूर का जो वेदर है या वहाँ का जो मौसम है बहुत गर्म होता है, इसीलिए जो है थिमक्का जी ने ये डिसाइड किया कि यहाँ पे हम जो है प्लांटेशन करेंगे या ट्रीज लगाएंगे। सो एनी गेसेस? यस, आप सही सोच रहे हैं, दैट देर वेर नो ट्रीज ऑन द रोड। बिल्कुल सही, जैसे कि आपने चैप्टर के टाइम, एट द टाइम ऑफ एक्सप्लेनेशन आपने जाना कि उस रोड पर एक भी ट्रीज नहीं थी, दैट्स वाई थिमक्का जी ने डिसाइड किया एंड शी सेलेक्टेड द रोड, दैट रोड विलेज कुदूर, एंड शी डिसाइडेड टू प्लांट ट्रीज ऑन द रोड साइड, राइट? नाउ कमिंग टू द सेकेंड क्वेश्चन, सेकेंड क्वेश्चन सेज दैट सैपलिंग्स वेयर वॉटर्ड, द सैपलिंग्स वेयर वॉटर्ड, सैपलिंग्स मतलब नन्हे पौधे, राइट? तो सैपलिंग्स को पानी दिया जाता था कैसे? पहला तरीका, फ्रॉम द वेल्स एंड पॉन्ड्स नियर बाई, जितने भी कुएं या पॉन्ड्स, छोटे पॉन्ड्स होते हैं जो वहाँ पास में पाए जाते थे, उनके थ्रू पानी दिया जाता था, या फिर फ्रॉम देयर होम अलोन, या फिर वो अपने घर से ही उतना पानी कैरी करके चलते थे और वाटर को प्लांट या प्लांट्स को देते थे। थर्ड ऑप्शन है बाय द वाटर टैंक फ्रॉम द म्यूनसिपैलिटी, या फिर म्यूनसिपैलिटी से वाटर टैंक मंगा करके उनको वाटर का वाटरिंग का काम किया जाता था। तो दिस इज़ आई थिंक नॉट पॉसिबल एट दैट टाइम, बट स्टिल देखते हैं। नेक्स्ट, बाय रेन वाटर ओनली, या फिर वो केवल रेन वाटर पर भरोसा रखते थे कि रेन वाटर होगा तो ही प्लांट्स को वाटर दिया जाएगा या सैपलिंग्स को वाटर दिया जाएगा। सो येस ऑफ कोर्स, यहाँ पे जो आंसर होना चाहिए, जो कि आपने एट द टाइम ऑफ एक्सप्लेनेशन जाना है, दैट इज़ फ्रॉम द वेल्स एंड पॉन्ड्स नियर बाई, जितने भी वेल्स एंड पॉन्ड्स थे उन पौधों के आसपास या उस एरिए के आसपास, वहाँ से वो लोग क्या करते थे, दे कलेक्ट द वाटर एंड दे पोर इन टू द प्लांट्स और सैपलिंग्स, राइट? नाउ द थर्ड क्वेश्चन, थर्ड क्वेश्चन इज थिमक्का हैज सेट अप अ ट्रस्ट टू फुलफिल हर प्लान बिकॉज नाउ क्वेश्चन इज कि थिमक्का ने एक ट्रस्ट को सेटअप किया था ताकि वो अपने प्लान को फुलफिल कर सके या प्लान को पूरा कर सके, क्यों? रीज़न, पहला रीज़न दिया है कि शी कैन नॉट डू ऑल द वर्क अलोन, क्योंकि वो अकेले सारा काम नहीं कर सकती थी, वो तो कर ही रही थी। नेक्स्ट, शी डज नॉट पोजेसेस द मनी रिक्वायर्ड, उनके पास उतने पैसे नहीं थे जितने उनको चाहिए थे, इसने उन्होंने लोगों से कांटेक्ट किया और एक तरह का सेटअप या ट्रस्ट बनाया, बिल्कुल नहीं। हर मेन एम इज़ टू प्रोटेक्ट द ट्रीज दैट शी हैज़ ग्रोन, उनका जो मेन या इम्पॉर्टेंट एम था या हम कह सकते ऑब्जेक्टिव था, वो ये था कि किसी भी तरीके से इन पौधों को क्या रख सकें, इनको हम सुरक्षित रख सकें। या फोर्थ इसका ऑप्शन है क्वेश्चन का कि मेनी अदर पीपल एंड सोशल एक्टिविस्ट वर्क विथ हर, क्योंकि बहुत सारे दूसरे लोग और जो सोशल एक्टिविस्ट होते हैं उनके साथ काम करना चाहते थे और काम कर रहे थे। सो सिंपल सा उनका एम था कि वो हमेशा ये चाहती थी, जो कि थर्ड ऑप्शन में आपका दिया हुआ है, येस करेक्ट, हर मेन एम इज़ टू प्रोटेक्ट द ट्रीज दैट शी हैज़ ग्रोन, जिन ट्रीज़ को उन्होंने लगाया था वो बस इतना चाहती थी कि उन ट्रीज़ को किसी भी तरीके से प्रोटेक्शन दिया जा सके, प्रोटेक्ट करके रखा जा सके, ठीक है? सो दीज आर द आंसर्स फ्रॉम द चूज द करेक्ट आंसर। नाउ कमिंग टू द अनदर क्वेश्चन, एंड द क्वेश्चन इज ऑन योर स्क्रीन, वन ऑफ द रीजन वाई थिमक्का इलेक्टेड बनियान सैपलिंग्स टू बी प्लांटेड ऑन द रोड साइड वॉज, नाउ क्वेश्चन इज कि ऐसे कौन कौन से रीजन्स थे जिसके लिए थिमक्का ने ये डिसाइड किया था कि जो सैपलिंग्स हैं उनको रोड साइड पर प्लांट किया जाएगा। एक ओवल
शेप के अंदर आपको एक कमेंट लिखा हुआ दिख रहा है आपके बुक्स में है, दैट इज द बनियान ग्रो इनटू ह्यूज शेडी ट्रीज जस्ट बिकॉज दिस इज द बेसिक रीजन, क्योंकि जो बनियान ट्री है वो बड़े होकर के एक बहुत विशाल छांव वाले ट्री बन जाते हैं, राइट. इसका मीनिंग ये है. नाउ व्हाट मे बी द अदर रीजन, कैन यू गेस और कैन यू सजेस्ट मी? ओके, आपके सजेशंस हम कमेंट्स बॉक्स में पढ़ लेंगे, बट स्टिल मैं आपको इसके आंसर्स बताना चाहती हूँ. इसके आंसर्स कुछ इस तरीके से हैं. पहला आंसर तो है कि जो हमने एक्सप्लेनेशन में पढ़ा था कि उस विलेज के आसपास जो सबसे बड़ी बात थी, बनियान ट्री के सैपलिंग सबसे ज़्यादा मात्रा में थे. तो फर्स्ट इज देयर वर प्लेंटी ऑफ बनियान ट्री सैपलिंग्स नियर हर विलेज. ठीक है, तो बनियान ट्री के सैपलिंग्स जो थे विलेज के आसपास बड़ी मात्रा में पाए जाते थे. दूसरी चीज़ है कि जो बनियान ट्री है, बिकॉज इट इज़ अ ह्यूज शेडी ट्री, सो इट मेक्स सराउंडिंग वेरी ब्यूटीफुल और मोर ब्यूटीफुल. जो सराउंडिंग को वो बहुत ब्यूटीफुल बनाता है, क्योंकि एक बहुत विशाल का ट्री है. सो यू हैव टू राइट दीज आंसर्स ऑन द गिवन ओवल्स इन योर टेक्स्ट बुक, बट मे बी इन योर क्वेश्चन पेपर यू हैव टू राइट बाई पॉइंटिंग द bullets or by writing the numbers, right? Okay. थर्ड आप ये लिख सकते हैं कि कॉमनली जो कैटल्स जो होते हैं वो इन बनियान ट्रीज को ज़्यादा नुकसान नहीं पहुँचाते हैं. सो यू कैन राइट कि कॉमनली कैटल डज नॉट स्पॉयल द सैपलिंग्स ऑफ बनियान ट्री, राइट. और द लास्ट वन, द बेसिक थिंग दैट द रोड साइड था वहाँ पर एक भी ट्री नहीं था, इसलिए उन्होंने डिसाइड किया था कि वो बनियान ट्री के सारे सैपलिंग्स को जितने हो सकते हैं वो वहाँ लगाएं. तो फोर्थ में आप लिख सकते हैं द रोड साइड डिड नॉट हैव अ सिंगल ट्री. सो दीज आर द बेसिक रीजन बिकॉज ऑफ विच सलूमार द थिमक्का हैव डिसाइडेड टू प्लांट द बनियान ट्री ऑन द रोड साइड. नाउ आफ्टर कंप्लीटिंग द कॉम्प्रिहेंशन पार्ट, नाउ coming to the vocabulary section, the question you can see on your screen is, the word afforestation is preceded by a prefix af, right, to give a positive meaning to the root word forestation. Complete the table below by adding an appropriate prefix to each word. Find out how it influences the meaning of the word. One is done for you. सबसे पहले हम क्वेश्चन की मीनिंग समझते हैं, फिर कुछ वर्ड दिए हैं वहाँ पर उनको समझेंगे, राइट. सो क्वेश्चन कहता है कि यहाँ पर आपको एक टेबल प्रोवाइड किया गया है जिसमें पहला वर्ड दिया है अफॉरेस्टेशन, ठीक है. इज प्रीसीडेड बाय अ प्रीफिक्स, जिसको एक प्रीफिक्स AF से जोड़ा गया है, और उसको जोड़ने के साथ ही उसमें एक पॉजिटिव मीनिंग आती है, राइट. ठीक है, टू द रूट वर्ड फॉरेस्टेशन, और उसका रूट वर्ड क्या है, फॉरेस्टेशन है ना. कंप्लीट द टेबल बिलो, आपको इस टेबल को कंप्लीट करना है बाय एडिंग एन एप्रोप्रिएट प्रीफिक्स टू ईच वर्ड. आपको इस टेबल को कंप्लीट करना है क्या करते हुए, एक एप्रोप्रिएट प्रीफिक्स को ऐड करते हुए, और उसे कौन सा नया वर्ड बताना है वो भी आपको इस टेबल में लिखना है. सेकेंडली आपको ये भी बताना है कि ये पॉजिटिव है या नेगेटिव है, मतलब फाइंड आउट हाउ इट इन्फ्लुएंसेस द मीनिंग, किस तरीके से वो मीनिंग को चेंज करता है, तो वो आपको ये भी बताना है. तो फर्स्ट एग्जाम्पल जैसे कि आपको दिया गया है, जो रूट वर्ड है दैट इज फॉरेस्टेशन, अगर हम उसमें प्रीफिक्स यानी AF जोड़ते हैं तो उसे हम कहते हैं अफॉरेस्टेशन. और इसका मीनिंग मैंने एट द टाइम ऑफ एक्सप्लेनेशन आपको बताया था. तो जब अफॉरेस्टेशन की बात करते हैं तो दिस इज पॉजिटिव वर्ड. नाउ प्रीफिक्स क्या होता है मैम, कैसे याद रखें कि प्रीफिक्स मतलब ऐसे वर्ड जिन्हें हम सामने लगाएंगे, राइट. सो जैसे कि आप प्री बर्थडे सेलिब्रेशन सुना है आपने, आजकल कॉमनली ये वर्ड यूज होते हैं, राइट. प्री वेडिंग शूट सुना है आपने, सो वहाँ से आप प्री को याद रखिए. प्री प्राइमरी से भी आप याद रखते हैं, क्योंकि प्री प्राइमरी आपकी एजुकेशन का सबसे पहला पड़ाव होता है ना, राइट. सो वहाँ से आप प्री को याद रख सकते हैं, राइट. तो जब प्रीफिक्स की बात जब भी आएगी तो आपको कुछ वर्ड्स
जो रूट वर्ड है उसके सामने जोड़ने पड़ेंगे, तब जा कर के वो प्रिफिक्स कहलाएंगे। और जब सफिक्स कहते हैं तब कुछ वर्ड्स रूट वर्ड के बैक साइड या लास्ट में एट द एंड ऑफ द वर्ड जोड़ते हैं, उसे हम क्या कहते हैं, सफिक्स कहते हैं। राइट, नाउ प्रिफिक्स एंड सफिक्स इज क्लियर। राइट, नाउ अगर हम देखें तो प्रिफिक्स में जैसे मैंने पहला एग्जाम्पल लिया अफॉरेस्टेशन, नाउ द सेकेंड वर्ड एक्टिव, अगर हम इसके आगे यानी प्रिफिक्स इन अगर ऐड करते हैं तो सो द न्यू वर्ड विल बी इन एक्टिव। ठीक है, तो एक्टिव मतलब जो किसी भी काम को करने के लिए रेडी है या कर रहा है, एक्टिवली कर रहा है, बट इनएक्टिव मतलब जो स्थिर हो गया है। सो दिस इज़ अ नेगेटिव वर्ड। राइट, नाउ द थर्ड रूट वर्ड इज गिवन इन योर टेबल दैट श्योर, मैं श्योर हूँ, मतलब मैं कॉन्फिडेंट हूँ, मुझे पता है मैं कन्फर्म हूँ किस चीज़ को लेकर के। सो दिस इज अ पॉजिटिव वर्ड। लेकिन अगर मैं प्रिफिक्स यहाँ पे अन कर दूँ सो द न्यू वर्ड विल बी अनश्योर। राइट, सो मैं अब नाउ आई एम नॉट कन्फर्म्ड। राइट, मैं कॉन्फिडेंट नहीं हूँ किसी चीज़ के लिए। सो यहाँ पे जो या मैं श्योर नहीं हूँ, सो जो अनश्योर वर्ड है दिस इज अ नेगेटिव वर्ड। द नेक्स्ट वर्ड और द नेक्स्ट रूट वर्ड वी कैन से इज डिफरेंस, है ना, द नेक्स्ट रूट वर्ड इज डिफरेंस। इफ वी पुट इन फ्रंट ऑफ इट एज अ प्रिफिक्स सो द न्यू वर्ड विल बी इन डिफरेंस। राइट, सो दिस इज ऑल्सो ए नेगेटिव वर्ड। नाउ कमिंग टू द अनदर वर्ड दैट्स ऑर्डिनरी। ऑर्डिनरी मीन्स कि बहुत ही ज़्यादा कॉमन चीज़ें। राइट, और अगर हम बोलते हैं अनऑर्डिनरी मतलब जो न्यू वर्ड है उसमें हमने क्या देखा, जो प्रिफिक्स ऐड हुआ है दैट इज अन, सो दिस इज़ अ पॉजिटिव वर्ड। नाउ नेक्स्ट अगेन टायरिंग, दिस इज़ अ रूट वर्ड टायरिंग, देन वी विल पुट यू एन अन, दिस इज प्रिफिक्स, सो द न्यू वर्ड विल बी अनटायरिंग, अगेन दिस इज़ अ पॉजिटिव वर्ड। नाउ कॉम्प्रोमाइजिंग, कॉम्प्रोमाइजिंग किसी भी चीज़ से कॉम्प्रोमाइज कर लेना, सो दिस इज़ नॉट ऑल द टाइम, दिस इज़ नॉट गुड। राइट, अगर हम अनकॉम्प्रोमाइजिंग बात करें, वी हैव टू रिलेट दीज वर्ड्स टू द चैप्टर, जो भी लेसन हमने रीड किया है पढ़ा है उससे हमको इसको रिलेट करना है। राइट, सो जब हम न्यू वर्ड अनकॉम्प्रोमाइजिंग पढ़ रहे हैं, हमने देखा दैट इज अनकॉम्प्रोमाइजिंग एफर्ट दिखा था, तो उस सेंस में अगर हम देखें तो अनकॉम्प्रोमाइजिंग इज अ पॉजिटिव वर्ड। सो दिस इज the table we completed. Right, now coming to the next section of vocabulary. Now the question is prestigious is an adjective, right, that is often associated with awards. Right, find out adjectives from the lessons that you can associate with the following noun. सबसे पहले क्वेश्चन को जानने से पहले लेट मी टेल यू दैट व्हाट इज एडजेक्टिव। एडजेक्टिव जैसे कि आप लोग सब बहुत अच्छे से जानते हैं कि एडजेक्टिव वो वर्ड होता है जो कि एक नाउन या प्रोनाउन के बारे में और अच्छे तरीके से बताता है, उसकी क्वालिटीज या कैरेक्टरिस्टिक को बताता है। इफ आई से दैट शी इज अ हार्ड वर्किंग गर्ल, राइट, तो गर्ल इज नाउन, राइट, कॉमन नाउन, and hardworking is adjective here. If I say the boy is tall and skinny, matlab boy jo hai, boy is a common noun, right? ठीक है, मैं किसी स्पेसिफिक नेम से उसको क्योंकि बुलाने रही हूँ तो बॉय कॉमन नाउन हो गया, और टॉल एंड स्किनी उसकी कैरेक्टरिस्टिक्स या उसका फिजिकल अपेयरेंस बता रही हूँ तो दिस इज एडजेक्टिव। नाउ एक और एग्जाम्पल से देखते हैं, इफ आई से ही इज अ ब्रेव मैन, राइट, ही इज अ ब्रेव मैन, सो वो आदमी यानी मैन, दिस इज कॉमन नाउन अगेन हियर, राइट, सो ब्रेव, यहाँ जो ब्रेव वर्ड है वो एक एडजेक्टिव के जैसे यूज हुआ है। हम एडजेक्टिव्स की बात कर रहे थे तो एडजेक्टिव्स वो होते हैं जो नाउन या प्रोनाउन की विशेषता बताते हैं या उनके बारे में कुछ ज़्यादा बताते हैं। हम इसे इंग्लिश में कह सकते हैं अ वर्ड विच टेल्स
यू मोर अबाउट अ नाउन और अ प्रोनाउन. सो जितने भी एग्जाम्पल्स मैंने आपको दिए हैं उसके थ्रू इट इज़ क्लियर कि किस तरीके से एडजेक्टिव्स को आप आइडेंटिफाई कर सकते हैं या पहचान सकते हैं. आइए अब क्वेश्चन की तरफ चलते हैं कि क्वेश्चन क्या कह रहा है. क्वेश्चन इज सेइंग लाइक दैट कि प्रेस्टीजियस इज एन एडजेक्टिव. नाउ प्रेस्टीजियस एक एडजेक्टिव है दैट associated with, often associated with awards, जो कि हमेशा से अक्सर awards के साथ associate होता है या जोड़ कर लिखा जाता है, right? Find out adjectives from the lesson that you can associate with the following noun. अब आपको एक list of noun दी गई है, 4 to 5 words आपको दिए गए हैं, आपको lesson से उससे related adjectives बताने हैं, right? So, जैसे कि hardship दिया हुआ है, first word is हार्डशिप. तो आपने अगर आपके लेसन को सुना है, रीड किया है, रीडिंग सेक्शन के थ्रू अच्छे से गए हैं, तो आपने वहाँ पे एक वर्ड सुना होगा, इमेंस हार्डशिप, राइट? सो इमेंस, इमेंस इज द वर्ड और इमेंस इज एडजेक्टिव ओवर हियर. इमेंस का मतलब होता है कि बहुत ज़्यादा, अति, बहुत ज़्यादा, राइट? बहुत ज़्यादा मात्रा में मेहनत करना, हार्डशिप मतलब मेहनत करना, इमेंस वर्ड है, राइट? सेकेंड वर्ड इज करेज. करेज आप जैसे आपकी स्क्रीन पर देख रहे हैं. नाउ करेज, करेज जो है अनडाउंटेड करेज, आपने एक वर्ड सुना होगा एट द टाइम ऑफ रीडिंग सेक्शन एंड एट द टाइम आई एक्सप्लेन द चैप्टर ऑल्सो. उस समय भी मैंने ये अनडाउंटेड करेज के बारे में आपसे डिस्कस किया था. नाउ द पेशेंस वर्ड परसिस्टेंट, पेशेंट, परसिस्टेंट, परसिस्टेंट मतलब पेशेंस को persistently बनाए रखना, continuously. So persistent is here an adjective related to the word patience, right? Next word, love. So selfless love, this is a commonly used word or adjective in this chapter. Next, crisis, economic crisis or financial crisis आप कह सकते हैं. सो दिस इज ऑल अबाउट दिस क्वेश्चन. इसी से रिलेटेड एक और क्वेश्चन है जो ये कहता है कि नाउ यू हैव टू ऐड टू मोर एडजेक्टिव्स दैट कैन बी यूज टू डिस्क्राइब द अबव वर्ड, राइट? इमेंस हार्डशिप, जो इमेंस हार्डशिप वर्ड दिया हुआ है उसको आप और कौन से वर्ड से, एडजेक्टिव से बता सकते हैं. सो देखिए, फर्स्ट वन यू कैन से टायरलेस एफर्ट्स, राइट? एंड द सेकेंड वन इज द सेल्फलेस वर्क. ये इन दो एडजेक्टिव से आप इसको क्या कर सकते हैं, डिफाइन कर सकते हैं. नाउ आफ्टर कंप्लीटिंग द कॉम्प्रिहेंशन पार्ट एंड द वोकैबुलरी पार्ट, नाउ कमिंग टू द अनदर सेक्शन ऑफ दिस लेसन, दैट इज ग्रामर पार्ट. एंड दिस चैप्टर यू विल फाइंड a little bit portion of grammar, right? Here we are going to study about not only but also, कि इसका use कहाँ और कैसे करें. जैसे कि question में आप को दिया गया है कि you have to imagine that Thimakka is talking with some children about the plantation of trees and there are a few question answers given over here and we have to, actually the students have to use not only but also in the proper place of the sentences. So chaliye, let's try to find out the answers of these questions. Chaliye, to hum pehla question dekhte hain jo students ne Thimakka ma'am se pucha tha, that is, amma what did you do when you grafted the saplings? Ki amma, jab aapne saplings ko graft kiya tha us samay aapne kya kiya tha? So the answer आपको दिया हुआ है in the table is, we wrapped soil around the sapling, we kept them moist. यहाँ दो sentences आपको दिख रहे हैं, you are seeing two sentences, right? First one is, we wrapped soil around the saplings, we kept, this one the is the second sentence, we kept them moist. So जब हम use करेंगे not only but also, so like this we use करेंगे, we not only wrapped soil around the saplings but also kept the moist, है ना? देखिए आपने जब इन words का use किया है, not only but also का use किया है, at that time आप find out करेंगे कि जो two times we use हो रहा था तो जो second वाला we है वो use नहीं हुआ है, right?
तो लिखा गया है वी नॉट ओनली रैप्ड सॉइल अराउंड द सैपलिंग्स, मतलब हमने ना ही केवल उन सैपलिंग्स के चारों ओर क्या सॉइल अच्छे से भरा, रैप्ड मतलब उसको फिल किया, बल्कि बट ऑल्सो साथ ही क्या किया, केप्ट देम मॉइस्ट, हमने उसमें नमी बनाए रखी, मतलब वी केप्ट वाटरिंग देम, राइट। सो यहाँ पे किस तरीके से लिखा गया है, वी नॉट ओनली रैप्ड सॉइल अराउंड द सैपलिंग बट ऑल्सो केप्ट देम मॉइस्ट। अगेन एक क्वेश्चन देखते हैं और उसको समझने की कोशिश करते हैं। डिड यू पुट द गार्ड्स, क्या तुमने गार्ड्स लगाए थे, क्या आपने वहाँ पे गार्ड्स लगाए थे, ऐसा बच्चों ने अम्मा से पूछा। तो अम्मा ने स्टेटमेंट दिया है, उसको सुनते हैं। लिखा हुआ है वी पुट थॉर्न्स अराउंड देम, दिस इज द फर्स्ट स्टेटमेंट। सेकेंड स्टेटमेंट है वी चेक दैट दे वेर नॉट ड्राइंग अप, और उन्होंने देखा कि वो कहीं सूख तो नहीं रहे हैं। तो हम इनको कैसे लिख सकते हैं जब नॉट ओनली बट ऑल्सो यूज़ कर रहे हैं, तो हम इनको लिख सकते हैं वी नॉट ओनली पुट थॉर्न्स अराउंड देम बट ऑल्सो चेक्ड दैट दे वेर नॉट ड्राइंग अप, है ना। हमने न केवल उसकी चारों तरफ यानी सैपलिंग्स के चारों ओर थॉर्न्स यानी कांटों की फेंसिंग करी, साथ ही बट ऑल्सो मतलब साथ ही हम चेक भी करते थे कि वो सूख तो नहीं रहे, कौन सैपलिंग्स या प्लांट सूख तो नहीं रहे। नाउ अगेन थर्ड क्वेश्चन जो स्टूडेंट्स ने पूछे थे या बच्चों ने पूछे थे, बच्चों ने पूछे थे डू यू नो ट्रीज यू प्लांटेड स्टिल नाउ, कि क्या आप जानते हैं जो प्लांट्स आपने लगाए थे अभी भी, क्या आप उनको पहचान सकते हैं। तो इसके आंसर में अगेन दो स्टेटमेंट दिए गए हैं, येस आई नो ऑल ऑफ देम, दे ऑल्सो नो मी, ये एक स्टेटमेंट में आंसर है। बट इसको हम कह सकते हैं, चलिए ठीक है, इसको हम इस तरीके से ले सकते हैं कि येस आई नॉट ओनली नो ऑल ऑफ देम, हाँ मैं उन सभी को केवल जानती ही नहीं, बट ऑल्सो दे नो मी, बट ऑल्सो दे नो मी। या हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, येस I not only know all of them, but they also know me. But they also know me. ऐसा भी लिख सकते हैं, right? Now coming to the fourth question. Fourth question है, do you know the animals and birds on the trees too? क्या तुम उन पशु पक्षियों को जानती हो जो उन trees पे होते थे? So उसके answer में again two statements हैं. First one is I go to the trees every day. और सेकेंड स्टेटमेंट है आई सिट अंडर द शेड मैनी आवर्स सो सम ऑफ द बर्ड्स आर माई फ्रेंड, राइट। यहाँ पे ये लिखा हुआ है। सो अब इसको हम कनेक्ट करके देखते हैं और नॉट ओनली बट ऑल्सो का यूज करके देखते हैं कि क्या होता है। आप इसके आंसर अगर मुझे कमेंट बॉक्स में लिखेंगे तो श्योरली आई विल लाइक इट। आई थिंक आई शुड लीव दिस क्वेश्चन फॉर द आंसर्स, आई थिंक आप इस क्वेश्चन का आंसर दीजिए, आई विल श्योरली शेयर द आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन इन द कॉमेंट बॉक्स। ओके नाउ कमिंग टू द क्वेश्चन कि सलुमारदा थिमक्का के बारे में अगर उनकी बायोग्राफी लिखनी हो दैट इज़ गिवन इन योर टेक्स्ट बुक, तो आप क्या लिखेंगे? सो चेक इट आउट कि आप किस तरीके से उस क्वेश्चन के आंसर लिखेंगे। ग्रामर का एक पोर्शन और देखेंगे जो कि है यूज़ ऑफ डिस्पाइट ऑफ एंड इन स्पाइट ऑफ। सी डिस्पाइट ऑफ का मीनिंग जो होता है इवन दो, मतलब के बावजूद, इफ़ वी से इन हिंदी, राइट। सो इट इज़ द अपोजिट ऑफ, बिकॉज ऑफ और ड्यू टू, राइट। नाउ इन स्पाइट ऑफ एंड डिस्पाइट दो बोथ आर सिमिलर और सिनोनिम्स ऑफ ईच अदर वी कैन से, राइट। वी कैन सी फ्यू सेंटेंसेस एज एन एग्जाम्पल, राइट। द फर्स्ट एग्जाम्पल इज ऑन स्क्रीन इज इन स्पाइट ऑफ हैवी रेन शी वेंट टू ऑफिस टुडे, राइट। इन स्पाइट ऑफ हैवी रेन मतलब हैवी रेन के बावजूद भी, बहुत तेज़ बारिश के बावजूद भी वो कहाँ गई, ऑफिस गई। लाइकवाइज विल सी इन स्पाइट ऑफ इलनेस आई डिड माई होल वर्क, है ना। मेरी तबीयत खराब होने के बावजूद भी, या मेरे तबीयत खराब होने के बावजूद भी हम कह सकते हैं मैंने पूरा काम किया, राइट। अब इसे हम डिस्पाइट में चेंज करके देखते हैं, राइट। ये डिस्पाइट वर्ड इनके साथ यूज़ करके देखते हैं। हमने इन स्पाइट ऑफ हैवी रेन कहा था फर्स्ट एग्जाम्पल में, वहीं हम डिस्पाइट का यूज़ कर रहे हैं। तो डिस्पाइट हैवी रेन
शी वेंट टू द ऑफिस टुडे और डिस्पाइट ऑफ हैवी रेन शी वेंट टू ऑफिस टुडे, है ना. सो हियर वी से दैट इन स्पाइट ऑफ की जगह हम डिस्पाइट का भी यूज़ कर सकते हैं. लाइकवाइज हम एक वन मोर एग्जाम्पल देखेंगे, इन स्पाइट ऑफ इलनेस आई डिड माई होल वर्क, जैसे मैंने बताया था उसी को हम नेक्स्ट लिख सकते हैं, डिस्पाइट इलनेस आई डिड माई होल वर्क, राइट. यहाँ पर जब हम डिस्पाइट का यूज़ कर रहे हैं वहाँ पर ऑफ यूज़ नहीं कर रहे हैं, इन स्पाइट के साथ ऑफ यूज़ कर रहे हैं. सो related to this part you are having the question in your textbook. So this is the question and let's find out few solution for this question using in spite of and despite. So first sentence kya ho sakta hai, first sentence iska, yes first sentence may be despite knowing it was not an easy task, right. Despite knowing it was not an easy task she decided to plant shady trees. Now, in spite of their poor economic conditions, they are worried about. Third statement should be, in spite of her other domestic work, brought saplings and grafted them. And the last sentence could be, in spite of their awards and honors she receives, she is as simple and humble as ever. So, यहाँ पे चार सेंटेंसेस हैं, राइट. आई हैव मेड दीज फोर सेंटेंसेस फॉर ऑल ऑफ यू, आई होप यू अंडरस्टैंड. नाउ कमिंग टू द पार्ट ऑफ द बायोडाटा ऑफ सल्लू मारदा थिमक का, व्हेन शी वाज बोर्न, दैट व्हेन शी वाज बोर्न, वेयर शी वाज बोर्न एंड व्हाट इज हर मैरिटल स्टेटस एंड सो ऑन. सो लेट्स कंप्लीट द फिलअप्स एंड फाइंड आउट द आंसर्स फॉर the question related to her biodata, and the question is on your screen. Okay, so first thing you can see on your screen is that when we prepare data, the first element or the first thing given is their name. So name kiske bare mein hum likh rahe hain, Sallu Marda Thimak ka, the name you have to write Sallu Marda Thimak ka, place Holikal. पैरेंटेज की बात आ रही है तो ड्यूरिंग द होल लेसन वी डोंट इवन नो अबाउट द पैरेंटेज और इट हैज़ बीन नथिंग रिटन ओवर देयर अबाउट हर पैरेंटेज, राइट. नाउ चाइल्डहुड एंड एजुकेशन की बात कर रहे हैं सो वी कैन राइट नील बिकॉज स्टिल वी आर नॉट नोइंग अबाउट हर चाइल्डहुड एंड एजुकेशन टू. वी जस्ट नो दैट शी वॉज एन अनएजुकेटेड लेडी, देन ऑल्सो शी प्रूव हासल बाई डिफरेंट वेज, बाई different ways that she can she help the society in different manner. Okay, now marital status, when we talk about her marital status, she was married, right. And when we talk about husband name and occupation, as you all know, name of her husband is Chikai and he was a cattle herder. The next thing is her age, she was above 60, right. Now when we talk about her mission, so her mission is to raise the plant and take care of them, right. And when we talk about the specific details about the mission, so you can write so many things in specific details about the mission. First you can write that they started grafting the saplings from the ficus, right. Ficus means banyan tree, and they took care of them, right. Second thing you can write that they continued with their efforts and increased the number of saplings, and फिर धीरे धीरे क्या हुआ, वो trees बड़े हो गए and वो trees, number of trees जो थे बहुत ज़्यादा थे, right. Now third you can write that their tireless efforts begin to bear some fruits. It means कि उन्होंने इतने tireless job किया, इतने अच्छे तरीके से, इतने determined से अपने job को complete किया, जिससे कि जो उन्होंने काम शुरू किया था, जो उन्होंने objective या goal decide किया था, at the end वो क्या कर रहा था, वो fruits bear कर रहा था, क्योंकि उन्होंने more than 300 trees को क्या किया था, लगाया था, plant किया था, और अब वो trees जो हैं वो बड़े हो चुके थे and they built so strong and so tall. Okay, now the fourth specific details you can write that the couple planted more than 300 trees and the asset of these trees are more than 1.5 million, right. So
दिस शुड बी रिटन और यू कैन राइट दीज थिंग्स वाइल राइटिंग द स्पेसिफिक डिटेल्स अबाउट द मिशन. नाउ कमिंग टू द अदर पार्ट ऑफ द बायोडेटा इज अ अदर कंट्रीब्यूशन टू द सोसाइटी एज यू नो दैट शी वर्क फॉर वेरियस सोशल एक्टिविटीज एंड शी वर्क ऑल्सो फॉर बिल्डिंग टैंक सो दैट द रेन वाटर can be saved in those tanks. Also, she worked to build a hospital too in her village. So these are the other contribution of her towards the society. Next, message to humanity. जैसे कि आप बहुत अच्छी तरीके से जानते हैं, she was always saying, she always said that every person on this earth should लीव बिहाइंड सम एसेट फॉर ह्यूमैनिटी. दैट एवरी पर्सन, मतलब हर एक व्यक्ति जो है इस अर्थ को छोड़ने से पहले ह्यूमैनिटी के लिए, इंसानियत के लिए, या अपने साथ जो इंसान पीछे वो छोड़ के जा रहे हैं उनके लिए कुछ ना कुछ एसेट, ऐसी चीज़ें छोड़ के जाएँ जो उनको ह्यूमैनिटी में आगे काम आए या आगे ह्यूमन काइंड के लिए बेनिफिशियल प्रूव हो. सो इन दिस वे वी हैव कंप्लीटेड सलूमा द थिमक्का विद द पार्ट ऑफ एक्सप्लेनेशन, क्वेश्चन आंसर्स, वर्ड मीनिंग एंड द होल एक्सरसाइजेस. थैंक यू सो मच.